ओके स्टूडेंट्स, गुड आफ्टर गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स. આપણે આજે સ્ટાર્ટ કરી રહ્યા છીએ ફેસિસ ઇન્ફેક્શન ઇન્ફેક્ટિયસ બેસિસ ઓફ ધ પેથોલોજી. જો આપકે યુનિટ મે હે સ્ટુડન્ટ, તો આપકે એક ટોપિક મે હે ઇન્ફેક્ટિયસ બેસિસ ઓફ ધ પેથોલોજી. ઓકે, તો હમ સ્ટાર્ટ કર રહે હૈ ઇન્ફેક્ટિયસ બેસિસ ઓફ ધ પેથોલોજી. તો વોટ ઇઝ કોલ્ડ એઝ ધ ઇન્ફેક્ટિયસ બેસિસ ઓફ ધ પેથોલોજી સ્ટુડન્ટ્સ કો, ધેટ ઇઝ અ પોર્શન ઓફ કમિંગ ફ્રોમ ટુ ધ માઇક્રોબાયોલોજી. Means most of the infectious conditions are transmission from to the microorganisms, right? So microorganisms ki kitni category hai students? To microorganisms ki 10 categories hai. Different bacteria hai, mycoplasma hai, protozoa hai, right? Rickettsia hai, chlamydia hai, virus hai, fungus hai, algae hai, yeast hai. So ye sab kya hai? Microorganisms ki different type of the species. I mean categorize a microorganism. उसमें से हम जो जो हमारे बॉडी में कॉलोनाइज हो रहा है और उसमें से जो इन्फेक्शन स्प्रेड कर रहा है उनको बोलते हैं इन्फेक्टियस कैटेगराइज. वो सब इन्फेक्शन हमारे बॉडी में किस तरह से वो ट्रांसफर कर रहा है उनकी कैटेगरी हम यहाँ पे बात कर रहे हैं स्टूडेंट. कैटेगरीज ऑफ इन्फेक्टियस एजेंट्स दैट आर प्रियॉन्स, वायरस, बैक्टीरिया, फंजाई, प्रोटोजोआ, हेलमिनिथेट्स एंड एक्टो parasite that are the categories of the infections are observed into infectious agents. What is called as the student prions? First of all, we have to take some introductory knowledge about this categories type of the infectious agents. So first one is a prions. Prions is coming from to the spores type of the bacteria. What is called as the spore student? The spore bacteria is related of the thermophilous temperature who are survive in a higher temperature equilibrate. That is called as what, a spore. In a spore, they have to kill a specific pre-existed temperature and the time. We have to use in a practical manner, that is a autoclave. हम जो practically laboratory के लिए हम use कर रहे हैं तो वो सभी चीजें हम spore को ध्यान में रखते हुए ही हमने बनाई हुई है. जो कैसे हो रही है students की, जो temperature के duration में kill हो रहा है, तो specific temperature चाहिए जो normal bacteria और other microorganism से थोड़ा अलग है, क्योंकि वो किसके साथ लविंग फॉर्म में है, तो टेम्परेचर के साथ. द प्रियॉन्स इज अ फर्दर कैटेगरी, मींस कि उनकी आगे वाली कैटेगरी है जो बहुत ज्यादा थर्मोफिलस एजेंट के साथ डेवलप हो रहा है, दैट इज कॉल्ड एज व्हाट, अ प्रियॉन. द सेकंड वन इज अ वायरस. यू आर ऑलरेडी स्टडीड इन योर माइक्रोबायोलॉजी स्टूडेंट्स के टाइप्स ऑफ द वायरस दैट आर वायरलाइटिक एक्टिविटीज आर देयर, आरएनए रिलेटेड वायरस, डीएनए रिलेटेड वायरस, एनवेलोप्ड टाइप ऑफ द वायरस, नॉन एनवेलोप्ड टाइप ऑफ द वायरस, एंड देयर एग्जांपल्स हु आर ट्रांसमिटेड इन द फॉर्म ऑफ द इन्फेक्शन, इन द फॉर्म ऑफ द इन्फेक्शन वाया द न्यूक्लियो एसिड सिक्वेंसिंग, दैट इज द प्रोटीन, आरएनए एंड द डीएनए. द थर्ड वन इज अ बैक्टीरिया. तो बैक्टीरिया ऑलवेज ग्रुप्ड इन टू टाइप्स, दैट इज एरोबिक एंड एनारोबिक. Aerobic bacteria, which is further classified into the bacilli, cocci, short rod, and anaerobic also further classified into the bacilli, cocci, and the short rod, right? So they are all together in the form of their gram cell wall. That cell wall characteristic are measured into the two types, that are gram positive and another one is a gram negative, right students? So that are the qualities of the cell wall characteristic are observed into the bacteria. The next one is the fungi, means ki fungus transmitted disorder, who has transmitted some type of the fungal species who are responsible to transport any type of the agents into the bacteria, into the human host. Protozoa means ki protozoal transmission, means ki protozoal form, protozoal formation transmission, means ki amoeba type of infection, flagellated type of infection, that all are called as what, a protozoal transmission factor. Helminthes disorders, which is transmitted via the worms transmitted disorders, that is called as what, a helminthes group of the transmission factors. Ectoparasites, what are called as the ectoparasites, who are transmitted from to the anthropod family. The anthropod means ki mosquitoes family, that is transmitted from to the parasitological infection. Example, malaria, that is a one of the parasitological infection. Now we are starting our here onto the categories of the infectious agents. First of all, definition of the prions, how it will be transmitted to our body. We have to just give some infectious agents are responsible in our pathological conditions and the various type of infection portions we take down in this topic, student.
The prions, first one is the definition. What is called as the prions? The infectious particles who are composed of the proteins, means ki jo specific protein ki sequence ke saath, jo temperature at a point ke saath aayega, aur jo hamari body mein jaake kya karega, infectious particles ko spread karega, that is called as what a prions. The second one, who is this is transmitted via the prions, that or the name is Kuru type of the disease, Creutzfeldt Jakob disease, Jakob CJD disease, and the variant CJD disease, that all are the diseases who are transmitted via the prion specific protein sequence. Animals, that is the bovine spongiform encephalopathy, animal transmitted means the specific type of the protein who are secreted via the animal, that is called as what a zoonotic transmitted disorders, and causes a encephalopathies, means ki inflammation conditions are observed into the during of the prions type of infections gathering. Transmission, how it will be transferred to iatrogenic form to a surgery, organ transplantation, and the blood transfusion. It is a iatrogenic. What is called as the iatrogenic means ki transfer via the one type of the situations, that is called as means ki ek hi tarah ka jo bhi infections cause ho raha hai. एक ही तरह का इंफेक्शन का पैटर्न बन रहा है, दैट इज कॉल्ड एज व्हाट अ लेट्रोजेनिक इंफेक्शन. द नेक्स्ट वन इज अ सर्जरी, मींस कि सर्जरी कॉम्प्लिकेशंस क्रिएट होगा और उसमें कोई भी कॉन्टामिनेटेड पार्टिकल्स आर इन्वर्ट ड्यूरिंग द सर्जिकल पोर्शन, दैट इज कॉज्ड बाय द सर्जिकल थ्रू ट्रांसमिशन होगा. ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन एंड द लास्ट वन इज अ ब्लड ट्रांसफ्यूजन. तो ब्लड ट्रांसफ्यूजन इज द मेजर पार्ट ऑफ द एनी टाइप ऑफ द ट्रांसमिशन फैक्टर. नेक्स्ट वन, pathogenesis. What are the pathogenesis of the prions? So PRP, prions transmitted disorders, normally found in the neurons. Obviously kisme find out kiya ja raha hai, wo species neurons mein, right students? Jo neurons mein find hua ja raha hai, means ki jo bhi supplementary prion ho, CNS PNS system ke duration mein transmit hoga, specifically for PNS system ke duration mein. Disease occur when the PRP is there, that the species disease कोई भी PRP के cause होगा तो क्या होगा, तो conformational changes होगा जहाँ पे जो भी organ को उसने affect किया है उसमें conformational changes दिखाई देगा. And the next one is that a proteus resistant species, means की proteus species जो भी है, proteus resistance means की जो भी types of the specific proteins proteus protein secretion कर रहा है वो resistant, means की उसपे उसकी effectivity होती नहीं है. नॉर्मल प्रोटीएस, दैट इज अ व्हाट आर द नॉर्मल प्रोटीएस, दैट इज एबनॉर्मल कंडीशंस आर देयर, इट इज कॉल्ड एज नॉर्मल एबनॉर्मल फॉर्मेशन. प्रोटीन की जो भी सीक्वेंस उसमें फाइंड आउट की गई है वो कैसी होगी, एबनॉर्मल होगी. सेंसिटिव क्या होगा, तो उसमें प्रोटीन न्यूरोनल डैमेज, मींस की जिसमें सेंसिटिव पोर्शन होगा उसमें क्या दिखाई देगा स्टूडेंट, न्यूरोनल डैमेज, बिकॉज प्रियॉन्स आर मोस्ट ऑफ ऑब्जर्व्ड इनटू द न्यूरल पोर्शंस, तो न्यूरोनल डैमेज, मल्टीपल न्यूरोनल डैमेज उसमें अकर्ड होगा. द नेक्स्ट वन इज द इनएक्टिवेशन. व्हाट आर द इनएक्टिवेशन, तो द पैथोजेनेसिटी इनएक्टिवेटर, जो भी टाइप ऑफ प्रियॉन्स टाइप ऑफ इंफेक्शन जो हमारी बॉडी में लगा हुआ है तो उसको इनएक्टिवेट करने के लिए बाय द प्रोटीन एंड लिपिड डिस्पर्जन एजेंट सच एज फिनॉल, NaOH, ईथर एंड द हाइपोक्लोराइड एजेंट्स विच आर रिस्पॉन्सिबल टू यूज्ड एज अ इनएक्टिवेशन टाइप ऑफ द एजेंट. New and the emerging type of the infectious disease. What is called as the new and emerging type of infectious disease? जो अभी हुआ है कोरोना वायरस, that is also called as what a new and emerging infectious disease. How it will be caused as a new and emerging type of the disease? उसको new and emerging क्यों किया गया है? जो नया type of infection अभी तक history में कभी find out नहीं हुआ है, कोई classification का उसमें नाम नहीं है, जिसका pathogenicity का protocols newly हो रहा है, that is called as what a new and emerging type of the infectious disease. Definition, newly identified and previously unknown, that agent that appeared in the human population and causes the public health problem, this is called as what as a emerging infectious disease. So newly identified and previously agent उसका unknown है, that approach that appeared in a human population and causes the public health problem, that is known as what a emerging type of the तो वो कितनी कैटेगरी में इंक्लूड किया गया है, तो हम देखेंगे उसको थ्री कैटेगरी में उसको इंक्लूड किया गया हुआ है. तो दैट आर दिस इंक्लूडेड कैटेगरीज आर, फर्स्ट वन इज अ
डिजीज कॉज्ड बाय न्यूली डेवलप्ड स्ट्रेन्स और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की जो नई स्ट्रेन्स डेवलप हुई है उसके रीजन ड्यूरेशन में जो डिजीज कॉज हुआ है दैट इज कॉल्ड एज व्हाट अ न्यूली डेवलप्ड स्ट्रेन टाइप ऑफ द माइक्रो ऑर्गेनिज्म. एग्जाम्पल्स एमडीआर टीबी एक्सडीआर टीबी मार्स MARSA and the chloroquinone resistant into the malaria that is a newly invented type of the disease into a portion of the affected regions. MDR-TB that is called as what a multi-drug resistant tuberculosis and XDR means ki extremely drug resistant that is a higher capacity developed type of the agents or the bacteria content as a very develop a higher sensitivity in type of the infection. The second one is the third one is a chloroquinone resistant in this example. The type of the agents, type of the pharmaceutical drug applied in the malarial infections, the chloroquinone drug is applied into the malarial infection and that strain will be registered in type of the malarial disease. The second one, disease caused by pathogens and endemic in other species, birds that recently entered into the human population, example HIV and SARS. Now SARS is coming from to the MARS and the SARS that is a transmitted of the core coronavirus transmitted first species. MARS and SARS that is a transmitted first of all identified a camel transmitted form ki camel ke side se jo hai transmission hua hai coronavirus ki first species. उसके बाद फिर जो भी बैट था बैट के जरिए कैट में हुआ और कैट के जरिए ह्यूमन बींग्स में हुआ दैट इज कॉल्ड एज व्हाट अ मार्स सार्स ऑफ द कोरोना कोविड-19 दिस इज कॉज्ड बाय पैथोजेंस एंडेमिक इन अदर स्पीशीज बर्ड्स दैट रिसेंटली एंटर्ड इनटू ह्यूमन पॉपुलेशन के जो एंटर्ड हुआ ह्यूमन पॉपुलेशन एग्जांपल एचआईवी एंड सार्स वायरस. The third one is a disease caused by pathogens that have been present in human population but show recent incidence means ki jo caused hua hai jaise ki abhi tak existed present tha but human population mein abhi recently uska observation mein aaya hai that is called as what a dengue fever most example uska ki jo hai dengue fever ki jo tha lekin observation mein nahi aaya tha ab tak tar ab aa raha hai. Factors contributing to emergence. What are the factors are responsible for the emergence type of the species? The first is a environment, climate, and the changes of the ecosystem, urbanization and deforestation. That is the environmental factor to contributing to emerging factors. The second one is internalizations of the travel means ki internal heavy traveler forms means ki jitne bhi public transport ho use ho raha hai internally jitne bhi travel form ho raha hai jitni agencies jo ho rahi hai uske reason mithai transmit ho raha hai. The third one is a breakdown of public health measures or overcrowding. That is a most of the public health measures means ki zyada tak overcrowding populations occur hoti hai jisme contributing emerging type of diseases are there. Bioterrorism. What is called as the bioterrorism? The definition: internal release of viable bacteria, virus and the toxins in order to harm people, animal or the plant. Means ki jo internalization viability bacteria jisme ho raha hai virus hai कि जो बैक्टीरिया है कि कोई भी अदर टॉक्सिकल एजेंट जो कैरियर के द्वारा अपने ट्रांसफर होगा पीपल में दैट इज कॉल्ड एज एनिमल और प्लांट कैरियर ट्रांसमिशन दैट इज ऑल कॉल्ड एज व्हाट अ बायोटेररिज्म के जिसके द्वारा आपकी बॉडी में आएगा और इन्फेक्शन को वो टॉक्सिकली फॉर्म में स्प्रेड करेगा दैट इज कॉल्ड एज व्हाट अ बायोटेररिज्म. नाउ द कैटेगरी वाइज डिवाइडेड ऑफ द इन्फेक्शंस दैट आर कैटेगरी 1. Category 1, the high risk, that is a higher risk, जो ज्यादा higher risk में है वो जल्दी से transfer हो सकता है that is called as what a highest risk factor. The next one is easily disseminated means कि वो easily transmit हो सकता है वो person to person जल्दी से जल्दी transmit हो सकता है. The communicable, all type of the communicable disorders are coming from to in a category 1. Then high mortality means ki zyada se zyada uska parinam ho raha hai mortality rate means ki uska mortality from transmission ke karan affectivity bhi zyada tak ho raha hai. Uske species hum dekhe to anthrax, botulism, plague, smallpox and the viral hemorrhage. So anthrax causing for the bacillus anthraxis means ki jo bhi causes ho raha hai anthraxis form ho raha hai
जो एंथ्रेक्स की स्पीसीज ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स में ज्यादा पड़े हुए हो, कि जो बेसिलस के ड्यूरेशन एंथ्रेक्सिस कॉज हो रहा है, बॉटुलिज्म क्लॉस्ट्रिडियम मींस की बॉटुलिज्म जो स्पीसीज कॉज हो रही है, बॉटुलिज्म क्लॉस्ट्रिडियम दैट इज द एनारोबिक स्पीसीज ऑफ द बोटालिज्म स्पीसीज दैट इज कॉल्ड एज वाटर क्लॉस्ट्रिडियम बोटानियोलिज्म. Plagues that is transmitted from to the rat and the Yersinia bacteria are colonized into the rat and it will be transmitted from to the human being. Smallpox that is transmitted variola major virus that is smallpox were transmitted from to the virus and it is caused for the variola major virus smallpox transmission form. Viral hemorrhage fever that is called for the fleovirus which is transmitted from to the mosquito transmitted form. Next category B. Category B type of the disorders are transferred from the moderately easy to disseminated. Means ki wo bahut moderately transferred ho raha hai aur disseminated ho raha hai. Disseminated person to person transmission kaisa ho raha hai? Moderately. Moderate and the morbidity bar, but low mortality. Moderate or mortality mein se kya low hai? To mortality rate is low. Brucellosis and the brucella that is caused for the brucella. Melioriodis means ki Brucellocodia, Pseudomonia that are the species of transmissions of category B type of the infection. Glanders that is malai caused of the malai type of the disease. Staphylococcal enterotoxin B, epsilon toxin of the Clostridium perfuginius species caused the toxical agent secretion by the Clostridium perfuginius species. फूड स्ट्रेस सेफ्टी थ्रेट्स मीन्स की जो भी जीआई ट्रैक को इन्फेक्शन कॉज कर रहा है, फूड सेफ्टी थ्रेट्स मीन्स की जो भी फूड द्वारा मीन्स की फूड कंटामिनेशन के ड्यूरेशन में जो ट्रांसमिट कर रहा है मीन्स की साल्मोनेला शिगेला एंड इशेरिचिया कोलाई ट्रांसमिशन स्पीसीज. वाटर सेफ्टी थ्रेट्स मीन्स की वाटर ट्रांसमिशन डिसऑर्डर उसमें होगा विब्रियो कोलेरा क्रिप्टोस्पोराडियम पेवम दैट इज ऑल ट्रांसमिशन बाय द वाटर सेफ्टी ऑफ द थ्रेट्स हु आर कंसिडर इन टू द category B. Now the category C that is a very mild form is there. So emerging pathogens that are the Nipah virus and the second one is the Hantavirus virus that all are the categorized behind of the very mild means ki uski activity kitni hai bahut kam hai. Emerging new pathogenic form hai, new virulent species hai but kaisa hai uska appearance very less hai. Transmission and disseminated of the माइक्रोब्स तो रूट ऑफ द एंट्री हाउ इट विल बी ट्रांसमिट तो उसका एंट्री ट्रांसमिशन डिसमिटेड माइक्रोब्स की एंट्री किस तरह से है तो वो हम देखेंगे तो रूट ऑफ द एंट्री वाय द स्किन नेचुरल बैरियर द स्किन दैट इज अ आउटर नेचुरल बैरियर जो नेचुरल बैरियर के में ट्रांसमिट हो रहा है कि जो है बैरियर कौन सा बैरियर होगा तो फर्स्ट वन इज अ डेंस कैरेटनाइज लेयर ऑफ द स्किन तो डेंस कैरेटनाइजर लेयर जो स्किन में है वहां से उसकी एक्टिविटी पैथोजेनेसिटी की स्टार्ट होगी. pH is there imbalance and during of the bacterial infections, the root of the infection, because the skin is the outermost layer of the features of the our human body. Due to of that reasons, any type of the microorganisms can invade very easily into the skin via the other type of the layered via the organ or any other lymphatic system or the tissue. The third one is a fatty acid that is the growth of the microorganism. Fatty acid jo molecules hai kya karega less karega jo natural barrier hai ki jo natural jitne bhi defense mechanism ho rahi hai usme wo try karega participate karega all type of microorganism ko dur karega. Unbroken skin how it will be transmitted to unbroken skin schizostomata larva released of the collagenous elastin substances and dissolved. डिजोल्व किसमें होगा अनब्रोकन में होगा अनब्रोकन स्किन है तो कहाँ पर डिजोल्व होगा तो एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स में जाके वो पेनेट्रेट करेगा और वहां पे जाके वो कॉलोनाइज कर लेगा जो किसमें दिखा गया है सबसे ज्यादा स्विमर्स ऑफ द स्किन. द सेकेंड वन इज अ पेनेट्रेट थ्रू टू द ब्रोकन स्किन मीन्स की जो भी ब्रोकन स्किन है उसके साथ वो ट्रांसफर पेनेट्रेट हुआ है तो उसको बोलते हैं सुपरफिशियल प्रीक फंगस. जो सुपरफिशियल लेयर है जो प्रीक होगा कोई भी रीजन बिहाइंड उसके रीजन बिहाइंड तो सबसे ज्यादा कॉजिंग फैक्टर है फंगस ट्रांसमिशन इन्फेक्शन की फंगस द्वारा जो भी डिजीज ट्रांसफर हो उसके लिए. वुंड स्टेफाइलोकोकल इन्फेक्शन जो वुंड जो इन्फेक्शन कॉज हुआ है वो किसके स्पीसीज के कारण स्टेफाइलो स्पीसीज के कारण. एंड द बर्न सुडोमोनास जो बर्न हुआ है सुडोमोनास और जो भी कॉजिंग फैक्टर है सुडोमोनास इन्फेक्शन के रीजन बिहाइंड
जो भी ब्रोकन स्किन है उसको पेनिट्रेट होके कॉलोनाइज करके स्टार्ट कर दिया। इन विट्रो कैथेटराइजेशन जो मीन्स की इंटेंसिव सॉरी इन विट्रो कैथेटराइजेशन आईवी कैथेटर्स जो बैक्टीरिया में जो अफेक्टेड पोर्शन है जहाँ पे कैथेटराइजेशन किया गया है, जो उसकी जो ज्यादा उसकी एक्सपायरी डेट है उसको जब तक चेंज करना है तब हम चेंज नहीं कर रहे और उसको यूज करते जा रहे हैं, तो उसके रीजन बिहाइंड वो वहाँ पे बैक्टीरियल कॉलोनाइजेशन फॉर्म में सबसे ज्यादा देखने को मिला है। निडल स्टिक, व्हाट आर द निडल स्टिक, दैट इज एचबीवी एचसीवी एंड एचआईवी। निडल स्टिक दैट इज हेपेटाइटिस बी हेपेटाइटिस सी एंड द एचआईवी इंफेक्शन, जो कोई इमरजेंसी एक्सीडेंटल रीजन बिहाइंड निडल स्टिक करते हुए या निडल अपीयरेंस होने के कारण हुआ। हमें इंफेक्शन स्प्रेड देखा गया है। इंसेक्ट बाइट, तो इंसेक्ट बाइट कैसे हुआ है, तो इंसेक्ट बाइट जैसे कि कोई भी टाइप ऑफ द एंथ्रोपोड फैमिली ट्रांसमिशन हुआ है, जैसे कि टिक्स हैं। एंथ्रोपोड फैमिली मींस कि कौन सी जो भी इंसेक्ट्स द्वारा ट्रांसमिट किए हुए किया गया हुआ इंफेक्शन, दैट इज कॉल्ड एज वाटर टिक्स जो है, फिर है माइस है, लाइस है, जो सब कुछ है जो दैट इज कॉल्ड एज वाटर टिक्स प्लिया है, दैट ऑल आर द इंसेक्ट बाइट ट्रांसमिशन डिजीज। टिक्स ट्रांसमिटेड रिकेटेशियल रॉकी माउंटेन स्पॉटेड फीवर, टिक्स ट्रांसमिट हुआ है जिसके कारण टिक्स जो है जिसके कारण ट्रांसमिट हुआ रिकेटेशियल डिसऑर्डर, दैट इज अ वेरी वेक्टर ट्रांसमिटेड डिसऑर्डर, जो टिक्स जो इन्फेक्टेड होती है और जो हमें बाइट करेगी तो उसके कारण हमें रॉकी माउंटेन स्पॉटेड फीवर का अपियरेंस होगा, पूरी बॉडी पर पैचेस रेडिस कलर के ऑब्जर्वेशन होगा स्किन के अपर डर्मल लेयर पर। ब्रुसेला दैट इज कॉल्ड एज वॉट अ लाइम डिसीज, जो लाइम डिसीज कॉज होगा फ्लिया, that is a one a type of the insect name flea that is caused for the plague means ki lyme yersinia pertussis caused or responsible for the plague। yaad rakhna plague jo hai wo usme hi hota hai ki jisme jo infected yersinia jo infection rat hua ho yersinia bacteria ke karan usi mein hi plague ho sakta hai, sabhi mite ke katne se hota nahi hai। The second one is a mosquitoes, malaria, filaria. कौन सी mosquitoes means की जो type of the mosquitoes है जो है anopheles, जो mosquitoes का use किया गया है उसके reason behind जो हमें malaria cause होगा anopheles female who bite, तो जिसमें सबसे ज्यादा parasites होते हैं malaria के जो हमारे body में transmit करेगा, उसके reason behind that is called as what a malaria or filarial type of insect bite of sand flies that is L. donavia leishmaniasis means ki jo bhi outer skin mein jo wo jaake apna activity ka agent start karega that is called as what a sand flies or leishmaniasis means ki puri body pe leishmaniasis mein kya hoga ki puri body pe nodules developed hoga jo puri body pe nodules ka form hame observation mein milega। Animal bite that is zoonotic type of disease that is called as what a animal bite transmission, zoonotic type of disease that is caused by the dog caused by the rabies means ki jo rabies ho raha hai uske reason behind transmit hua hai that is called as what a rabies, dog or fox ke kaatne ke karan jo neural supply transmitted hua hai up to the cns to the brainial tissue jo uski pathogenicity thi humne rabies mein apne padha hoga into the microbiology, तो जिसमें वो न्यूरल सप्लाई ट्रांसमिटर वे को क्या कर रहा है डैमेज कर रहा है जिसके रीजन बिहाइंड क्या होगा रैबिस और हो सकता है, तो वो किसके कारण हुई तो एनिमल बाइट्स के कारण। नाउ द सेकंड इज द जीआईटी गैस्ट्रिक इंटेस्टिनल सिस्टम, तो जो भी जीआईटी ट्रैक सिस्टम है जीआईटी ट्रैक सिस्टम में फर्स्ट वन है न्यूरल डिफेंस, द फर्स्ट वन इज अ म्यूकोसल कवरिंग ऑफ द इंटेस्टिनियल एपिथेलियलिज्म, तो म्यूकोसल कवरिंग है जो इंटेस्टिनल एपिथेलियल के टिश्यू को डैमेज करेगा। द सेकेंड वन इज अ म्यूकोसल एंटी माइक्रोबियल एजेंट्स जो एंटीबैक्टीरियल एजेंट्स को डिफेंस करेगा, म्यूकोसल एंटीबैक्टीरियल एजेंट्स को वो क्या करेगा नेचुरल डिफेंस में जाके इन्वेड करके उस एजेंट्स को डिस्ट्रॉय कर देगा। द थर्ड वन इज अ लाइटिक पैंक्रियाटिक एंजाइम्स एंड बाइल डिटर्जेंट, जो लाइटिक एंजाइम्स जो सिक्रीट हो रहे हैं जहाँ से उसको क्या करेगा स्टूडेंट्स के जो भी लाइटिक एंजाइम्स जो पैंक्रियाटिक एंजाइम्स है स्टूडेंट्स वो बाइल डिटर्जेंट वो सभी का एंजाइम्स की एक्टिविटी को क्या करेगा डिफर करेगा, जिसके रीजन बिहाइंड जो भी एंजाइमेटिक एक्टिविटी कॉज हुई है प्रॉपर डाइजेशन में पार्टिसिपेट नहीं हो पाएगी, उसके कारण जो भी गैस्ट्रिक सिस्टम्स में जो भी डाइजेशन होना चाहिए वो प्रॉपर
नहीं हो सकेगा। नॉर्मल फ्लोरा, व्हाट आर द नॉर्मल फ्लोरा? तो नॉर्मल फ्लोरा क्या है कि जो भी आउटर जो एनवायरमेंटल कंडीशन के ड्यूरेशन में जो पार्टिसिपेट करेगा, दैट इज कॉजिंग फ्रॉम टू द नॉर्मल फ्लोरा। द फिफ्थ नंबर इज अ सेक्रेटरी टाइप ऑफ द इम्यूनोग्लोबुलिन ए, जो मोस्ट ऑफ द इम्यूनोग्लोबुलिन ए के द्वारा ट्रांसमिट हुआ है, जो इम्यूनिटी नेचुरल इम्यूनिटी ह्यूमरल एंटीबॉडी के द्वारा हमारी बॉडी में इन्वेड हुआ है, उसका प्रोडक्शन पे उसका इफेक्ट होगा अगर नेचुरल डिफेंस में कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का इन्वेड होगा। नेक्स्ट देखें, एंटरोपैथोजेनिक बैक्टीरिया मींस कि एंटरोपैथोजेनिक बैक्टीरिया में क्या होगा कि जो इंटरनल टॉक्सिकल सिक्रीशंस करेगा और उसके रीजंस बिहाइंड जो बैक्टीरियल पैथोजेनिसिटी डेवलप करेगा, दैट इज कॉल्ड एज व्हाट, एंटरोपैथोजेनिक बैक्टीरिया। तो फर्स्ट वन इज अ स्टाफिलोस्पीसीज व्हिच इज ग्रो इन अ कंटामिनेटेड फूड, मींस कि स्टाफिलोस्पीसीज हु आर ट्रांसमिटेड ऑन अ फूड बॉर्न डिजीज who is transmitted by the bacteria are grow into the food and release the enterotoxin, jo kya released kar raha hai enterotoxin ko jo cell mein andar jaake fir uski activity start karega according to the infection site of the microorganism. Food poisoning without multiplication in the gut means ki jo food poisoning jo multiplications ke durations mein nahi hoga, जो विदाउट मल्टीप्लीकेशन मीन्स की जो भी एक्टिविटी कॉज हो रही है, जो मल्टीप्लीकेशन हुआ तो ज्यादा इन्फेक्शन बढ़ेगा, लेकिन इसमें क्या होगा कि जो भी मल्टीप्लीकेशन होगा तो वो पॉइजनिंग पे इफेक्ट करेगा। मल्टीप्लीकेशन के बिना भी इतना टॉक्सिकल सिक्रेशंस करेगा जो भी बैक्टीरिया हुआ है, जितने भी टाइप ऑफ बैक्टीरिया के जो भी वायरलिटिक फॉर्म इनफ है जो फूड पॉइजनिंग कॉज करने के लिए। द सेकेंड वन इज अ विब्रियो कॉलेरा। विब्रियो कॉलेरा दैट इज अ वाटर बॉर्न डिजीज एंड द ईटीईसी दैट इज अ स्पीसीज ऑफ द एशियरिशिया स्पीसीज हु आर रिस्पॉन्सिबल फॉर डिसेंट्री कॉजिंग द वाटर बॉर्न डिजीज, तो विच इज मल्टीप्लाई इन साइड द म्यूकस लेयर कवरिंग बाय द गट एपिथेलियम सेल, कि जो किसमें हो रहा है तो मल्टीपल इन साइड द म्यूकस लेयर इन टू द कवरिंग ऑफ द गट एपिथेलियम सेल, तो वो जाके एपिथेलियम सेल्स में जाके मस्कुलर लेवर में जाके कवरिंग करेगा और मल्टीप्लाई इनसाइड द सेल। एक्सोटॉक्सिन्स रिलीज मींस के उसमें जाके एक्सोटॉक्सिन्स मींस के आउटर जो सेल पे से वो सिक्रीशंस करेगा और जो एंजाइमेटिक फॉर्म होगा दैट इज कॉल्ड एज व्हाट, एक्सोटॉक्सिन सिक्रीन्स। वाटरी डायरिया मींस की बहुत डायरिया जो मींस की सीवियर डायरिया दैट इज कॉल्ड एज व्हाट, वाटरी टाइप ऑफ द diarrheic conditions are caused due to of the vibrio cholera. Escherichia cerevisiae serotype species is caused the virulent capacity to the human being that is caused for watery diarrhea. The third one is a Salmonella shigella and Campylobacter jejunum. जो Salmonella shigella और Campylobacter है जो enterobacterial species का ही sub species है कि जो ट्रांसमिट कर रहा है एम्फाइलो साल्मोनेला शिगेला एंड द कैम्फाइलोबैक्टर जेजम इन्वेड एंड द डैमेज इन इंटेस्टिनियल म्यूकोजा, कहाँ के होगा तो इंटेस्टिनल म्यूकोजा जो वहां पे सिचुएटेड वहां पे जाके ये कॉलोनाइज करेगा, एंड लमिना प्रोपिया कि जो आउटर शेल जो भी लेयर्ड है ऑफ द आउटर शेल उसके नीचे का जो एक्सेट लेयर है जो वीजल्स का जो सेलवॉल का दैट इज कॉल्ड एज वाटर लेमिना प्रोपिया, इन दैट पोर्शन तो वहां पे जाके कॉलोनाइज करेगा और पैथोजेनिसिटी क्या डेवलप करेगा तो अल्सरेशंस इंफ्लामेशंस एंड हेमरेजिक टाइप ऑफ द डिसेंट्री। स्टूडेंट्स हमारा 10 मिनट रिमेनिंग है ये लिंक को कंप्लीट होने में, तो आप दूसरी लिंक कंटिन्यू कर देना अगर ये कंप्लीट हो गया, राइट, तो हमारा लेक्चर कंटिन्यू रहेगा। अल्सरेशंस क्यों कॉज होगा, बिकॉज इट्स द गैस्ट्रो इंटेस्टिनल डिजीज है, तो गैस्ट्रिक सिस्टम में मोस्ट ऑफ द पीएच एसिड बेस बैलेंस या इनबैलेंसिंग कंडीशंस होता है, उसके रीजन बिहाइंड वहां पे एसिड सिक्रेशंस और बेसिक सिक्रेशंस ज्यादा होगा तो अल्सरेशन कंडीशंस होगा। अल्सरेशन कंडीशंस अगर ज्यादा होगा तो इन्फ्लामेशंस कंडीशंस वहां पे ज्यादा देखने को मिलेगी, उसके रीजन बिहाइंड क्या कॉज होगा, हेमरेज, हेमरेज जो दैट इज अ सीवियर पोर्शन, कि हेमरेजिक कंडीशंस होगा तो हेमरेज के ड्यूरेशन में क्या होगा वहां के सेल रप्चर होंगे और कॉज क्या करेगा, डिसेंट्री मींस अ वेरी क्रैम्प टाइप ऑफ द डायरिया मींस की पेन के साइड जो डिसेंट्री कॉज हो रहा है दैट इज कॉल्ड एज व्हाट, डिसेंट्री। द फोर्थ नंबर इज द स्टेफेलोचाइफी दैट इज कॉज्ड फॉर द सिस्टमैटिक
इन्फेक्शन जो स्पायोनरी ग्रुप है उसका रीजन यह है, जहां जहां जाके वो कॉलोनाइज करेगा, जो इन्फेक्शन का स्प्रेड करेगा, दैट दैट इज कॉल्ड एज व्हाट अ सिस्टमैटिक इन्फेक्शन। नेक्स्ट फंगस, जो फंगस के द्वारा ट्रांसमिट होगा तो दैट इज कॉल्ड एज कैनिंडियल इन्फेक्शन, मेनली इन इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड पर्सन। जो कैनिंडिया दैट इज वन टाइप ऑफ द स्पीसीज ऑफ द फंगस एंड विच इज ट्रांसमिटेड, हु इज ट्रांसमिटेड इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज, मीन्स की जिसमें इम्यूनिटिकल सब्सटेंस क्या होगी लेस आइडेंटिफाइड हुई होगी, उसको बोलते हैं कैनिंडियल इन्फेक्शन। इंटेस्टिनियल प्रोटोजोआ, व्हाट आर द इंटेस्टिनियल प्रोटोजोआ, प्रोटोजोअल ट्रांसमिशन डिजीज जो कॉजिंग बाय द प्रोटोजोअल ट्रांसमिशन, मीन्स की अमीबिया फ्लैजेलेटेड ट्रांसमिशन फैक्टर, दैट इज कॉल्ड एज व्हाट आर इंटेस्टिनियल प्रोटोजोआ ट्रांसमिशन डिजीज। जैसे कि उसमें होगा इंटेस्टिनल प्रोटोजोआ में जीआरडिया, लैम्बिया, एंटामोबिया, हिस्टोलाइटिका एंड क्रिप्टोस्पोरिया, दैट इज ऑल आर द प्रोटोजोअल स्पीसीज दैट आर रिस्पांसिबल इनटू द अमीबिया एंड द अमीबिया एंड द फ्लैजेलेट ट्रांसमिशन फॉर्म, दैट ऑल आर द स्पीसीज आर रिस्पांसिबल फॉर द इंटेस्टिनल कॉज इन्फेक्शन। इंटेस्टिनियल हेलमिनिथेट्स, व्हाट आर द इंटेस्टिनल हेलमिनिथेट्स, मींस की वर्म्स ट्रांसमिटेड डिजीज, जो इंटेस्टाइन में जाके वर्म्स ट्रांसमिट हो गए और वहां पे जाके उसकी एक्टिविटी को स्टार्ट करेगा। उसमें हेलमिनिथेट्स में फर्स्ट एस्कारिस, लैम्बिक कोडियाइट्स, कोडाइट्स, दैट इज अ गट ऑब्स्ट्रक्टर और इनवेड, जो गट में जाकर ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट करेगा उसकी एक्टिविटी को, उसके नॉर्मल पाथवे में इनवेड होना, वहां पे जाके उसके टॉक्सिकल सेक्रेशंस करना एंड डैमेज द बाइल डक्ट, और उसके जाके डैमेज करेगा और बाइल डक्ट सेक्रेशंस में म्यूटेशन कैरेक्टरिस्टिक कॉज करेगा। There are a type of the worms. First one is a hookworms, that is called as water IDA form, inflammatory duodenum observations. Diphyllobotulism lithium, that is caused for the vitamin B12 depletion. Megaloblastic anemia, जो vitamin B12 depletion means कि उसको vitamin B12 जिसकी productivity को कम करेगा, that is called as a B12 depletion form, कि जिसके कारण absorptions में डाइजेशन व फूड में प्रॉब्लम क्रिएट होगा, और वो क्या कॉज करेगा, मेगालोब्लास्टिक एनीमिया। मेगालोब्लास्टिक एनीमिया की अनइवननेस इंक्रीज हो जाएगा हीमोग्लोबिन लेवल, दैट इज कॉल्ड एज व्हाटर, बिकॉज एनीमिक फॉर्म इनकी मेगालोब्लास्टिक इंक्रीज हो जाएगा और डिक्रीज हो जाएगा मेगालोब्लास्टिक एनीमिया। टी सोलियम, दैट इज अ, देख रहे स्टूडेंट्स हम, के टी सोलियम दैट इज हेलमिनेटेड स्पीसीज, दैट इज कॉल्ड, आपने स्टडी किया होगा इन हेलमिनेटेड ट्रांसमिशन डिजीज में कि जो लार्वा द्वारा ट्रांसमिट हो रहा है इन साइट्स इनटू द मसल्स, के जो लार्वा पोजीशन में जाके वो मसल्स में जाके स्टक करेगा, दैट इज कॉल्ड एज वाटर अकर्ड ऑफ द हेलमिनेटेड इंटेस्टाइनल ट्रांसमिशन। ई ग्रैनुलोसिस मींस के लार्वा इन साइट्स इनटू द लंग्स एंड द लिवर। रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शंस, व्हाट आर द रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शंस, बट फर्स्ट ऑफ ऑल नेचुरल डिफेंस, how its will a natural defenses occur, the first one is a mucociliary apparatus, means ki jo bhi ciliary portion intestines ke agar respiratory tract mein hai wo ciliary cells jo transmission mein help kar rahe hai, jo uske ciliary cells ko wo kya karega, usko paralyze kar dega, trapped kar dega, stop kar dega, but most of the large particles are trapped into the ciliary apparatus और उसके उसमें pathogenicity develop हो गया, trap होगा तो उसके reason भी है microorganism ज़्यादा से ज़्यादा वहाँ पे जाके stuck होगा और उसका appearance start करेगा। The second one is alveolar macrophages and neutrophils, कि जो alveolar macrophages, जो alveolar cells है respiratory tract में, उसमें जो भी respiration हो रहा है उसमें macrophages और neutrophils के particles stuck हो जाएंगे, जो particles की size are less than 5 micrometer, की जिसकी size क्या है 5 micro meter, and the alveolar cells are damaged due to the alveolar macrophages invade of the particles of the 5 micrometer. Phagocytosis by, what are the phagocytosis by the alveolar macrophages and neutrophils, ki jo natural defense hai ki jiske karan jo bhi less than 5 micrometer jo invade ho rahe alveolar cells mein uske reason behind uske samne defense ke liye phagocytosized cells alveolar macrophages and neutrophils wahan pe aake usko destroy kare. What are the mechanism? So microorganism attached to the lower respiratory tract and laryngeal epithelium. So mechanism kya hai uski, jo microorganism hai jo attach honge lower respiratory tract ke saron laryngeal portions ke andar jahan epithelial cell mein jaake invade hoga. Uska examples kya hai students, the influenza virus. Influenza virus has a two cell surface protein. Uska example hai
इन्फ्लुएंजा वायरस। इन्फ्लुएंजा वायरस के सेल सरफेस प्रोटीन दो टाइप्स के हैं। फर्स्ट वन इज अ हीमाग्लुटिनिन एंड द सेकंड वन इज अ न्यूरामिडेज एंजाइम फॉर्म। ये जो जो हीमाग्लुटिनेशन फॉर्म है जो फंक्शन कर रहा है कि जो बिगिनिंग ऑफ द इन्फेक्शन के जहां पे वो बिगिनिंग हो रहा है, जो भी साइज में जो वायरस के ड्यूरेशन में फंक्शन हो रहा है, जो इन्फेक्शन कॉज हो रहा है, उसको क्या बोलते हैं, बिगिनिंग ऑफ द साइट हीमाग्लुटिनिन। एंड द सेकंड वन इज न्यूरामिडेज। द व्हाट इज कॉल्ड एज द न्यूरामिडेज, द एक्टिविटी ऑफ द वायरलाइटिक और द माइक्रो ऑर्गेनिज्म स्पेसिफिकली आइडेंटिफाइड इनटू द वायरलाइटिक एक्टिविटी। जो भी टाइप ऑफ द माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है, जितने भी टाइप ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स में वायरस है, उसके जो भी वायरलाइटिक एक्टिविटी है उसको क्या करेगा, वो उसके एनवेलप पोर्शंस को और टॉक्सिकल एजेंट को जाके वो क्या करेगा, उसको रिलीज करेगा। और उसमें से जो भी कैप्सोमर्स है, जो आपने पढ़ा होगा स्टूडेंट्स किसमें से पढ़ा होगा माइक्रो ऑर्गेनिजम्स में, कि जो भी वायरलिटिक अपीयरेंस है वो क्या होगा, डिस्ट्रॉय होगा, कि जिसके रीजन बिहाइंड सिस्पेट्रिक इन्फेक्शन कॉज। इन्फ्लुएंजा वायरस, इन्फ्लुएंजा वायरस हैव टू टाइप्स ऑफ द कैटेगराइज, जो हमने अभी बात सुनी, दैट इज अ हीमाग्लुटिनिन एंड द सेकंड वन इज अ न्यूरामिडेज। द हीमाग्लुटिनिन पोर्शंस आर बाइंड विद एपिथेलियल सरफेस ऑफ द रिसेप्टर। द एपिथेलियल सेल सरफेस में जाके उसके सेल के प्लाज्मा मेम्ब्रेन के रिसेप्टर के साथ बाइंड होगा और वो होस्ट सेल के अंदर क्या होगा, एनगल्फ होगा और उसकी वायरलिटिक एक्टिविटी को क्या करेगा, वो स्टार्ट करेगा। देन आफ्टर होस्ट सेल एनगल्फ द वायरस, के जो होस्ट सेल है जो फेगोसाइटोसिस करेगा, जो भी सेल रिसेप्टर के द्वारा, जो भी वायरस स्पाइक के द्वारा अंदर आए हुए, जो वैक्यूल्स के द्वारा अंदर इन्वेड करेगा, फेगोसाइटोसिस करेगा इनटू द साइटोप्लाज्म एंड रेप्लिकेट विद इन द सेल, और जो सेल के अंदर जाके रेप्लिकेट करेगा। द सेकेंड वन इज अ न्यूरामिडेज, दैट इज अ क्लीव्स द सियालिक एसिड एंड अलाउज द वायरस टू रिलीज फ्रॉम द होस्ट सेल, के जो क्या करेगा कि जो सियालिक एसिड जो एंजाइम्स न्यूरामिडेज है उसपे अटैच होके उसके आउटर जो एनवेलोपिक फॉर्म है उसको क्या करेगा, वो रिलीज करेगा और जितने भी कैप्सोमर्स और जितने भी कैप्सुलर मोर्स फॉर्म है, आरएनए डीएनए प्रोटीन है, जो होस्ट सेल में जाके इन्वाइट करेगा, उसको अलाउ करेगा और उसमें उसका अपियरेंस आफ्टर ऑब्जर्व भी आएगा। द सेकेंड वन इज द विस्कोसिटी ऑफ द म्यूकस फैसिलिटेट द वायरल ट्रांजिट विद इन द रेस्पिरेटरी ट्रैक। जो विस्कोसिटी जो म्यूकस मेम्ब्रेन की है वो क्या होगी, कम होगी और फैसिलिटेट वायरल ट्रांजिट फैसिलिटी फॉर्म्स क्या होगा उसमें ज्यादा, मीन्स को विस्कोसिटी ज्यादा होगी उसमें, क्योंकि सियालिक एसिड है माइक्रो ऑर्गेनिज्म का, आउटर एनवेलप हो गए तो एनवेलप रिलीज होगा विद द यूज ऑफ द प्रॉपर एंजाइम जो प्रोटेक्शन है, और ज्यादा से ज्यादा उसको हेल्प करेगा रिलीज करने में और फैसिलिटेट करेगा ट्रांजिट इनटू द रेस्पिरेटरी ट्रैक, की जो रेस्पिरेटरी ट्रैक में वो जल्दी से ट्रांसफर करने में हेल्प करेगा। उसके कारण क्या होगा कि इन्फेक्शन ज्यादा से ज्यादा स्प्रेड होगा। The second one is an impaired ciliary activity. The example is H influenza and B pertussis, that is release the toxins and the ciliary paralysis. H influenza and B pertussis, that is a release of the toxical agents and the ciliary paralysis means ki jo bhi ciliary cells hai usme kya cause hoga students ki paralytic form. Agar ciliary cells jo study ho jayega to uska reason behind जो भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वहां पे जाके क्या हो जाएगा, स्टक हो जाएगा, इन्वाइट हो जाएगा और उसके रीजन बिहाइंड इन्फेक्शन स्प्रेड सबसे ज्यादा होगा। द नेक्स्ट वन इज अ माइकोप्लाज्मा न्यूमोनी प्रोड्यूस अ सिलियोस्टेटिक सब्सटेंस। माइकोप्लाज्मा न्यूमोनी जो भी न्यूमोनी दैट इज कॉज्ड ऑफ द न्यूमोनिकल स्पीसीज जो कॉज कर रहा है इन्फेक्शन, जो सिलियोस्टेटिक सब्सटेंसेस जो सिलियो में स्टैटिक कर देगा और इन्वाइट करके उसमें एक्टिविटी का जो भी इन्फेक्शन की एक्टिविटी है उसमें ज्यादा